नमस्कार स्टूडेंट। आज मैं आपको पहाड़े बनाने की विधि समझाऊंगा। चाहे कितना भी बड़ा पहाड़ा हो, मात्र में 1 मिनट से 30 सेकंड में उसको सोल्व कर सकते हैं। 1 से लेकर के 999 तक के जितने भी पहाड़े होते हैं हम 30 सेकंड में उसको या 1 मिनट में सोल्व कर सकते हैं। सिंपली करने के लिए जज्बा और तरीका अलग अलग होते हैं। तो मैं आपको कुछ ट्रिक दे रहा हूँ, मे बी इसको समझने की कोशिश करना। कहते हैं जीतने वाले को कोई अलग काम नहीं करते, वे हर काम अलग ढंग से करते हैं। तो मे बी अपना भी एक तरीका और नज़रिया एटीट्यूड अलग होना चाहिए। तो से हम शुरू करते हैं। जैसे सिंपली 1 से 20 तक पढ़े लगभग हम कर लेते हैं, बट फिर भी मैं आपको 15 का टेबल जैसे कि अगर नहीं आ रहा है, स्टार्टिंग हम 15 के टेबल से शुरुआत करते हैं। जैसे कि 15 का टेबल लिखना है हमने, 15 का पहाड़ा लिखना है। तो एक साइड में ये 1 और एक साइड में ये 5। जैसे 1 का पहाड़ा 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10। इधर 5 एकम 5, 5 दूनी 10, 5 तिये 15, 5 चौकी 20, 5 5 25, 5 छके 30, 5 7 35, 5 8 40, 5 9 45 और 5 ढाई 50। सिंपल। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इकाई का अंक है, यहाँ इकाई और दहाई शुरू हो जाती है। अब हम यहाँ से क्या करते हैं, इसको अंडरलाइन कर लेते हैं, इकाई को बाहर छोड़ देते हैं, जो इसका दहाई का पॉइंट है उसको अंदर ले लेते हैं हम। ध्यान से देखना। अब ये 1 5 ये आपके पास पड़ा है, 2 और 1 3, 2 और 1 3, ये 0 0 पड़ा है, 3 और 1 4, 5 का 5, 4 2 6 0, 5 2 7, 5 का 5, 6 3 9 0, 7 3 10। ठीक है। 5 8 4 12 0, 9 4 9 4 30, 1 कैरी, सॉरी 5 आपके पीछे तो 5 लगाओगे। अब ये 9 4 13 और 5 का 5, 10 और 5 15 और 0। ये लो जी आपका 15 का टेबल कंप्लीट। 15 30 45 60 75 90 105 120 135 150। तो इस तरीके से हम छोटे छोटे ट्रिक से बड़े पहाड़े रेडी कर सकते हैं। तो मैंने आपको अभी 15 का पहाड़ा रेडी बताया है। अब जैसे कि अगर हमें 30 का पहाड़ा रेडी करना है तो वो कैसे करेंगे,